डॉग्स में सर्दियों में होने वाली मोस्ट कॉमन डिजीज में एक और नाम आता है कैनल कफ, जो कि मेनली बॉर्डरटेला ब्रोंकोसेप्टिका नामक बैक्टीरिया से होती है, बट ये वायरस और बैक्टीरिया का कॉम्बिनेशन में भी हो सकती है। कुछ 5 बेसिक सिम्टम्स हैं जो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला है कफिंग, कंटिन्यूसली डॉग खांसी करता रहता है। दूसरा है रैचिंग, मतलब उसे वॉमिट करने का मन होता है पर वॉमिट हो नहीं रही, इसको कहते हैं रैचिंग मूवमेंट। थर्ड वन होता है फीवर आ सकता है उसे, आई डिस्चार्ज, मेजर डिस्चार्ज। फिफ्थ वन इज लेथार्जिक रहता है, डल एंड डिप्रेस रहने लगता है, भूख नहीं लगती, लॉस ऑफ एपेटाइट की कंडीशन रहती है।